हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका RDR2 के एक और नई वीडियो में। पिछले एपिसोड में आप सबको याद होगा से पिछले एपिसोड में हुआ क्या था यार, ज़्यादा कुछ खास तो हुआ नहीं था। मतलब वही अपना कुछ, मैं बर्फ़ में गया था और मैंने अपने लिए कैंप वगैरह ढूंढा था, बेस वगैरह, शेल्टर ढूंढा था, सॉरी। और वही एक बंदे को मैंने बचाया था और पता नहीं वो क्या तो नाम था उसका, मैं भूल गया नाम। और आज मुझे एक और मिशन मिला है यहाँ पे और आज मैं उसको भी कंप्लीट करूँगा। तो चल भाई घोड़े चल। ओके, चलते अपने मिशन की तरफ। और ज़्यादा दूर नहीं है मेरा मिशन। और यार मैं बोर हो गया यार, मतलब गेम से बोर नहीं हो, सॉरी। ये जो बर्फ़ है ना यार, ये बर्फ़ से मेरा दिमाग ख़राब हो रहा है यार मेरा। मेरे को मतलब जंगल एरिया में जाना है, मुझे शिकार वगैरह करना है यार, बहुत मज़ा। अरे ये कहाँ गया मैं? अरे रे फंस गया बीच रास्ते में ही। तो पहले सोच रहा हूँ मैं पी की तरफ जाऊँ फिर बी के पास जाऊँगा। तो पी तो अपना यहीं पे, मतलब मिशन का नाम है पी, और बी पता नहीं क्या नाम है, अजीब अजीब नाम रहते इसमें। बस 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 घोड़े तू यहीं पे रुक जा, तू यहीं पे रुक, मैं आ रहा हूँ 2 मिनट में, फिर चलूँगा तेरे साथ। अंदर ही मेरा, यहाँ पे नहीं है मिशन। कहाँ पे भाई? अच्छा यहाँ पे ही है, बट पीछे से घूम के जाना पड़ेगा मुझे। क्या यार, अरे तो मैं घोड़ों के तबेले में आ गया भाई। किधर है मिशन? एक काम कर, तो घोड़े को बुला, तो आएगा क्या वो? घोड़ा नहीं आएगा यार। और यहाँ पे शायद मेरा मिशन। ओके, इस बंदे के पास है मेरा मिशन। We're gonna starve to death up here, Mr. Morgan. क्या करना है भाई? अरे बोलना चाहिए था ना यार। We're okay. We have a few cans of द food आफ्टर and a मैच rabbit. ऑफ For what? जेनेसिस। 10, 12 people? When I was in the Navy. I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr. Pearson. We were stranded क्या at बोल रही? sea for 50 days. And you unfortunately survived. When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in. Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short. We'll survive. We always have. If needs be, we can eat you. You're the fattest. I sent Lenny and Bill hunting and they found nothing. Well, Lenny's more into book learning than hunting. Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found enough of this. कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैंने स्टार्टिंग में सुना नहीं थोड़ा पार्ट। Wait a second. Hold क्या on. चीज़ बात कर रहे हैं लोग? Here. You're gonna need something to eat out there. Assorted, salted offal. Starving would be preferable. Come on, let's go. You can't go hunting. Look at your hand. स्किप कर देता हूँ। ओके, मिशन फॉलो चार्ल्स। अच्छा ये बंदा चार्ल्स है, मुझे इसको फॉलो करना है और ये कहीं तो लेके जाएगा मुझे। अब वो आइडिया नहीं कहाँ लेके जाएगा ये। इसने कुछ तो बोला मुझे ठीक से समझ में नहीं आया कि यार मैं आसपास के नज़ारे देख रहा था, मेरे को इतना समझा नहीं। अब पता नहीं है क्या बोला इसने, मैं सुनता हूँ एक बार अच्छे से। फिर से किसी को रेस्क्यू करने जा रहा है क्या ये बंदा? मेरे को लगता है ये वही बंदा है जो पिछली बार अपने को वो इतना दूर लेके गया था किसी को बचाने के लिए। और पता नहीं कौन था यार, अपने ग्रुप का ही कोई मेंबर था या क्या था, मुझे कुछ आइडिया नहीं है। मुझे सिर्फ खेलने से मतलब रख रहा था बस। वो यहाँ से कुछ तो सिनेमैटिक हो रहा है, देखता हूँ यहाँ पे क्या होता है। कहाँ है यार ये लोग? मैं कंट्रोल नहीं कर रहा हूँ, मैंने हाथ खड़े कर दिए, वो अपना आप चल रहा है। ये सिनेमैटिक चालू है कोई। देखते कहाँ तक जाते हैं लोग। अच्छा यहाँ से मुझे कंट्रोल करना है। तो सिनेमैटिक इसलिए चालू हुआ था, इसने मुझे चुप रहने के लिए बोला है। पता नहीं क्यों इसने मेरे को चुप रहने बोला। शायद सामने कोई है या फिर कुछ मिशन वगैरह, पता नहीं। तो ये रुकने बोल रहा है। रुक जा भाई, रुक जा घोड़े, रुक जा। उतरना घोड़ा नहीं भागेगा तो नहीं। मैं भी बैठ जाता हूँ। क्या है? Let's walk it from here. You're gonna need the bow. Don't leave it on your horse.
A gun will scare everything around. अप्रोच योर हॉर्स, अप्रोच करना किस चीज़ के लिए? अच्छा वो गन लेना मुझे शायद। Come on, grab that bow off the horse. No, अब use फिर से the bow अप्रोच। I gave you. That'll make too much noise. वो शायद बोल रही। हाँ अच्छा ये डियर कमांड बोला था इसने। Move हंट द डियर। अच्छा मुझे डियर को हंट करना है भाई। कहाँ है डियर वैसे? बता भाई, बता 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 कहाँ है? You see the tracks? ये तेरी Think so. Maybe not. Focus. एक्टिवेट ईगल आई। ये तो वो हो गया ना कि ये तो उसमें भी है, GTA 5 में भी है ये चीज़। सामने है शायद डियर, मुझे डियर का हंट करना है। आराम से आता हूँ चुप चुप के। जाना कहाँ है यार? ये लोग कुछ तो एक तो बताते नहीं है ना। पीछे आ रहा है क्या ये? ओह अच्छा आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। मुझे लगा मैं गलत जा रहा हूँ बट नहीं, सही है। 22 एरो है मेरे पास, आराम से मैं एक डियर तो आराम से, अरे एक डियर क्या मैं मार दूंगा आराम से। यहाँ पे कोई फाइनली एक डियर मिला। एक मिनट इसके पास जाना पड़ेगा मुझे। Wait, look. There they are. Quick. थोड़ा और पास Get that जाता bow हूँ। out, Arthur. Aim for their head or neck. We want to अच्छा हेड पे या तो नेक पे है वो करना है। get good tension on the string. Focus, Arthur. अरे नहीं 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 शिट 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 भाग गया यार वो। अरे यार गलती से मैंने नेक पे वो किया था बट वो यार पानी पीने के लिए नीचे बैठ गया वो, मतलब सुन लेंगे आराम से। एक और गया। Well done. I think that's all we can carry. अप्रोच डियर कारकेस। You pick up one, I'll get the other. डियर के पास जाना है मुझे। Hands okay? It'll be fine once I get it on my shoulder. क्या बोला वो? सुना नहीं है मेरे को ठीक से। और एक सेकंड। अरे रे विश लिस्ट योर हॉर्स। अच्छा एक मिनट, हॉर्स को बुलाना है मेरे को शायद। भाग के आएगा वो इतने दूर तक? मुझे नहीं लगता आएगा। अरे बुला। ओ भाई क्या घोड़ा यार, तुरंत भागते हुए आ रहा है। आजा भाई आजा आजा, तेरे को भी खिलाऊंगा, आजा। इसे खाने के लिए है? किस लिए है? खाने के लिए होगा यार ये पक्का। शिकार किया तो पक्का खाने के लिए होगा। अरे इतना और आगे नहीं आ पा रहा तू यार, चल जल्दी। पहले इसको रखना शायद। अरे आराम से बैठ भाई, आराम से बैठ, बहुत सही। मीट विथ चार्ल्स। चार्ल्स के पास जाना मुझे। अरे एक और मार लेता मैं। ओके चार्ल्स यहाँ पे, मुझे यहाँ पे जाना पड़ेगा। Ready to head back when you are. Come on then, let's head back. Nice work, Arthur. Should be enough. अच्छा दो मुझे मारना था, एक उसके लिए था एक मेरे लिए था। Found him. चल I knew you'd be okay with that bow. एक टाइम पे तुम लोग इसको GTA 5 का ओल्ड वर्जन भी बोल सकते हो, क्योंकि GTA 5 में भी सी दबाओ तो पीछे दिखता है और इसमें भी सी दबाओ तो पीछे दिखता है, और कैप्स लॉक दबाओ तो कैसे एकदम स्लो मोशन वगैरह हो जाता है। अगर आपने कभी नोटिस किया होगा तो, अगर नोटिस नहीं, अगर आपने कभी क्लिक किया होगा GTA 5 में कैप्स लॉक, तो उसमें भी ऐसी स्लो मोशन हो जाता है यार। ये मतलब इसमें कंट्रोल्स वगैरह सब GTA 5 वाले ही है सब। You know this sounds सिर्फ एक फ़र्क है, GTA 5 में F से व्हीकल में एंटर होता है, इसमें E से होता है, मतलब व्हीकल पे नहीं हॉर्स पे चढ़ता है, E से। the camp cook 5
Watch out. उस सामने भालू है। Let's see if we can find another way around. वो भालू है क्या? Back on your horse. माउंट योर हॉर्स। Hungry. Stay well back. माउंट क्यों करना है भाई? This are the worst for animals that sleep all winter. अच्छा मुझे बियर का शिकार करना है भाई। कुछ ज़्यादा टफ है यार ये तो। अगर वो देख लेगा तो मेरी फाड़ के रख देगा। डियर तो फिर भी एक टाइम पे सही है। बियर भाई बियर। ये आराम से मारना है इसको यार। ये भाग रहा है। क्या मार के रहूंगा तेरे को। अरे नहीं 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 मार देगा। भाई मैं सच बोलूँ ना, मैंने एक टाइम पे इसको क्या समझा था मालूम है? मुझे लगा रन सिम्युलेटर की तरह ये भी एक दो उसमें निपट जाएगा, लेकिन नहीं, भाई ने हमारी फाड़ दी। रन सिम्युलेटर में मुझे लगा एक दो, जैसे रन सिम्युलेटर में एक दो में मर जाते, वैसे मुझे लगा इसमें भी मर जाता होगा। भाई एक ही पड़ा, वो इतना भागते हुए आया है। मेरे को एक टाइम पे रिलोड करने में टाइम नहीं मिला, एक तो रिलोड करने का, ऊपर से कैसे नहीं निशाना करते हुए इधर उधर ऐसे मूवमेंट दिखाते हुए आया। मार दिया बंदे ने यार। ये भी यार अजीब आदमी है, खुद नहीं कर पा रहा यार, मेरे को मरवा रहा है। कौन है कौन ये चार्ल्स? डच तो नहीं है ना? नहीं डच होता नहीं यार। अपनी टीम का है या कौन सा है पता नहीं, वो भी नहीं मुझे पता। मैं एक काम करता हूँ, मैं गन लेके जाता हूँ यार इस बार। मैं पागल हूँ, मैं शायद बो से नहीं मारना था उसको, गन से मारना था, क्योंकि भाई बियर है, डियर नहीं है। मुझे मालूम था मेरी फाड़ के रख देगा। उसका एक ही मुंह का पड़ा मेरे को, मैं मर गया। और रेंज सिम्युलेटर में कैसे 4-5 बार वो मारता तब जाके हम मरते, इसमें एक ही में मर गया। इस गेम दूसरे रास्ते पे आ गया मैं तो। अच्छा नहीं सही वही है। शायद इस बार भालू को नहीं मारना था भाई, मैं तो यहाँ पे घर पे पहुँच गया। क्या पता, एंटर ही क्लिक किया था, वापस रिस्पॉन्ड पॉइंट चेक के उसके लिए। इस बार भालू को नहीं मारा इसने। हिच योर हॉर्स, अच्छा हिच करना मुझे। यहाँ पे जाना है क्या? अच्छा ये बुचर है ये, शायद ये काटता उठता है शायद। अरे ड्रॉप क्यों नहीं हो रहा भाई? मैं आर क्लिक कर रहा हूँ। अच्छा ईस्ट वाले टेबल पे करना था, मतलब नीचे करना था। I feel like we haven't spoken for days. I do my utmost to avoid. He loves me, really. It's his sad way of showing affection. No, it isn't. Now shoot, get lost. Well, see you gents later. See, you got on just fine. Charles is a wonder. Have a drink, boys. You earned it. Jesus, what is that? Navy rum, sir. It's the only thing. The only thing. Keeps you sane, it does. Yes. Oh. Seems to have done a treat on you. You go rest that hand, Charles. I'll be fine in a few days. You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together. Do I get to skin you? You're always one with the jokes, aren't you? Come on. This really isn't a job for a man with a burnt hand. I'll see you both later. You skin that one, did you? Dump Approach the deer carcass. अच्छा मुझे इसको स्किन भी करना शायद। ये कैसे कर रहा है भाई? Not too bad, Mr. Morgan. Yeah. They always said you were a butcher. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town. वो उसको बेचेगा यार। Legitimate bit of money, of course. Right now, I'm just looking to get off this mountain alive.
Well, if you catch anything else, you bring it to me. Sure. Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of इतना जल्दी वो भी कर दिया hunting उसने. after all these years. Yeah. Well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. भाई मेरा पीछे घोड़ा यार बेचारा एकदम ठंडी में मरा जा रहा है यार. It's been a tough few days. ओके ये मिशन अपना कंप्लीट हो चुका है और देखता हूँ मैं क्या करता है इसके साथ. बैठ गया. छोड़ा है मैं अपना दूसरा मिशन कर लेता हूँ. बी पे मेरा एक मिशन और है, मैं जल्दी से वो भी कर लेता हूँ. यहाँ पे ये जस्ट ये दरवाज़ा खुलते ही आ जाएगा. इसमें क्या करना है? भाई कौन है ये? मैं डर गया यार. मेरे को लगा कौन है. ओल्ड फ्रेंड्स. Couple of days on the lam, you lot have all turned yellow. Apart from you. Shut up, Micah. I ain't never seen so many long faces. I guess folks miss them. I fell, but when I fall, I don't want no fuss. When you ये मुझे थोड़ा बहुत है ना ट्रैवर जैसा लगता है क्योंकि इसकी जो पर्सनालिटी है ना थोड़ा बहुत ट्रैवर से मिलता जुलता है. तो आप लोग को याद होगा पिछले पहले एपिसोड में इसने कि वो कैसे वो लड़की को ये परेशान कर रहा था. I don't feel like being ये laughed ट्रैवर ही है यार. ये of you two. इसका चेहरा ट्रैवर जैसे दिख रहा है और उसकी हरकतें ट्रैवर जैसी दिखती है. मतलब इसमें पूरा GTA 5 वाला ही पूरा थीम है. Punching hard. You want to sit around waiting for him to come find us? All उसको of मारा you, क्यों we यार? got work to do. Come on. You sure about this, Dutch? Yes. Folks been through a lot recently. We hardly back on our feet yet. And the last thing we need is to get bushwhacked by Colm O'Driscoll. Let's go. I know you hate him, Dutch. He's here for us. I doubt that. No, you're just doubting me. I would never doubt भाई you, Dutch. ये गेम तो बहुत साल पहले आया था और अभी तो फिलहाल GTA 6 भी आने वाला है 2025 में. Right call. मैं वो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि भाई GTA 6 की And this एक्सपेक्ट is नहीं कर about रहा, more इमेजिन कर रहा than हूँ. revenge for उसका business graphics कैसे होगा long भाई? ago. They were talking about तो मामले में तब तो यार वो सबको पीछे कर देगा यार. उसके लिए तब तो here. नासा का कंप्यूटर लगेगा मेरे को लग रहा है. Always had good information. Come on. And you think हम कहीं जा रहे हैं now शायद is किसी the मिशन right पे या time to hit a किसी train. Now you पता नहीं, might मुझे idea fancy living on deer piss and rabbit shit. I'm getting too old for that life. Mr. Matthews, Mr. Smith, Mr. Pearson, would you please look after the place? There are O'Driscolls about. Yeah! कहीं जाना है आफ्टर मैच. Southwest, right, Arthur? Yeah. He said follow the main trail southwest. They're camped near some lake. Okay, let's go find these bastards. भाई पूरी ग्रुप जा रही है यार. कहाँ जा रही है वैसे ये Rob लोग? this or their planet. फिर से सिनेमैटिक आ गया. मारने उड़ने जा रहे क्या किसी को? You killed his brother, Dutch. Yes, I did. And I hope ये the किसी bastards ग्रुप will be वगैरह को मारने जा रहे हैं यार. ये That's how this will end. करावे वाली बात कर रहे हैं लोग. इन लोग की बातों से पता चल रहा है कि भाई इन Let's लोग cut किसी up को here and take a look. फूकने They जा said रहे it हैं ऐसा was लग near रहा the है. lake, so we must be close. Yeah. कौन हो गया वो? 6 लोग जा रहे भाई. मेरा घोड़ा तो अलग ही दुनिया में चलते रहते हैं. ये क्यों? All right, gentlemen. This is it. Are we goddamn ready? Ready, Dutch. यहीं पे Good. यहीं पे कुछ तो है. Now, Mr. Morgan and I, we're gonna head up here a little, see if we can't get a sense of the layout of the camp. Mr. Williamson, Mr. Bell, you two take up a hidden position just outside the camp. Mr. Summers, Mr. Escuela, you two hold position here. Let's go. मुझे डच का पीछा करना है. मुझे डच के साथ जाना है और बाकी जो ये लोग हैं सब दो का ग्रुप बनाए और मुझे इसके पीछे जाना है. पता नहीं कहाँ लेके जा रहे हैं वो. 2 बंदे शायद घोड़ों की पहरेदारी करेंगे और 2 बंदे उधर जाके कुछ जासूसी करेंगे. क्या करेंगे? हाँ एक सिटी है कोई.
There they are. That's definitely them. Home? I think so. Yeah, that's him. करना क्या है? कुछ तो इससे कह रहे हैं और यहाँ पे एक सिक्योरिटी गार्ड है, वॉच टावर पे जा रहा है शायद ये। वॉच टावर की मरम्मत कर रहा है शायद, पता नहीं क्या कर रहा है ये। Very happy. और 2 लोग यहाँ पे, एक वहाँ पे और 2 यहाँ पे, 4 लोग यहाँ पे, एक वहाँ पे, एक यहाँ पे। They leaving? Seem to be. Should we go get him? No. Colin can wait. Best to get some of them out of there. And much less fun कहीं तो to जा रहा rob है। him and his score if he never finds out about it. Come on, let's get down there. तो शायद हम नीचे जाना है। Don't forget to grab that rifle from your horse. स्टोर वेपन, अच्छा मुझे वेपन निकालना है। You got it, Dutch? ओह ये Good. Come on, let's go. भाई बहुत खतरनाक गन लिया है इस बंदे ने इस बार। We'll circle around the far side and go down that way, same as Micah and Bill. Hush. Let's just get down. ये लोग की सिटी में, सिटी नहीं सॉरी, छोटा सा एक गांव है, यहाँ पे शायद ये हमला वगैरह करेंगे या कुछ तो करेंगे। इन लोग का कुछ तो प्लान है यहाँ पे। और ये अभी पूरी ये कंप्लीट भी नहीं है यार, ये पूरा जगह देखो ना, कुछ कुछ जगह पे अभी सब बन रहा है। यहाँ पे अभी वुड वगैरह सब लगे हुए हैं। Stay low. अच्छा बैठ के जाना है। Come on, follow me. चलो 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 आराम से जाओ। सामने बंदा है। एम करता हूँ यहीं से। अरे अपना ही बंदा है यार। So, what are we doing, Dutch? I can take this if you want. Just make the call. अरे निकल गया निकल You गया। want to take the lead? अरे क्या कर रहा है ये बंदा? लुक और डच को We करना है। don't have time to debate this. कहना है टेक द लीड, सेंड गैंग। Okay, fine. You make the move. मैंने सेंड गैंग दबा दिया, अब पता नहीं क्या होगा। Good luck. अच्छा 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 समझ गया। चल Let's go. चल। There's one up on the water tower. भाग लौंडे इधर जा। चल We got one of those cabins to the right. और कहाँ है? एक यहाँ पे था ना, यहाँ पे कहीं से तो मारा था। यहाँ पे Damn it, they're still hiding in चल। those cabins. रिटर्न टू गैंग। अरे भाई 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 मैं कहाँ जा रहा हूँ? मैं जोश जोश में आके इधर उधर भागने लग गया। क्या हो रहा है ये? ये कौन है? अपना ही बंदा है ये। भाई बहुत बुरी लग रही है भाई, बहुत बुरी लग रही है। मेरी हेल्थ भी नहीं है। कुछ है क्या खाने के लिए? नहीं यार कुछ खाने के लिए भी नहीं है। मेरी गोली वहाँ तक जा नहीं रही है, मेरे को कवर लेके यहाँ पे आगे जाना पड़ेगा। भाई मैं मरा। चल
सीधा हेड पे आँख पे लगा यार शिट। अच्छा एक ऊपर है। मुंह पे लग रहा है उसका गुस्सा, देखो भाई कितना गुस्से में हो। I think that's all of them. Search the bodies. Strip everything we can. करता हूँ बस। E to near corpse to loot it। ये सब लूट करना है क्या? You recognize any of them, Dutch? ये सब लूट क्या लूटना है भाई? Home doesn't give a damn about his. अच्छा इन लोग को लूटना है भाई, अच्छा इन लोग को लूटना है। You can shoot a gun, ride a horse. जितने लोग को मारा है उन सबको लूटना है मुझे अब। You're in. तो बहुत टाइम जाएगा यार, कितने लोग को मारा था हमने यार। I imagine. जहाँ जहाँ पे एक्स है वहाँ पे मुझे वो सबको लूटना है। इसको भी लूट लेता हूँ। We need everything we can get off of these bastards. इसके पास कुछ नहीं है और इन लोग के पास तो हो गई। Heads up, boys. अरे एक सेकंड, We got more coming in from the forest. भाई मैं यहाँ लूट कर रहा हूँ भाई, वहाँ पे और बंदे आ गए। चलते घोड़े से मारते, देख रहे हो पैर उसका उसमें फंसा है, वो भागते हुए आ रहा है। अरे बेटा ट्रेनिंग है शूटिंग की। अरे बीच में ये आ गया, वरना भी उसका भी खोपड़ा खुलता था। चल मेन पार्ट पे ही मार दे उसके। ये लोग कहाँ से आ गए लेकिन? Reckon we're better holding here. All right, pick them all as they come out of the trees. Don't lose them in the trees. एक तो एक गन जल्दी रिलोड नहीं होती ना भाई, वरना बताता मैं इन लोगों को फिर। ये यहाँ से आया? अरे भाई मैं पागल हूँ मैं। ये अच्छा ये यहाँ पे था, वही मैं बोलूँ यहाँ से आवाज आ रही थी। मैं मरूंगा तभी लगता है मेरे को सब्र मिलेगा। झुक जा बैठ जा बैठ जा बैठ जा, कोई नहीं। ये भी गया। पड़ी इसको भी। जिसको क्रिटिकल पड़ता ना बहुत बुरा, उसके साथ कोई एक एनिमेशन आया था भाई। बैक टू द कैंप। अरे मेरे को लगा भाई कौन है। Let's wait for Javier and Lenny. They're coming down with the horses. Keep an eye out for any more of the bastards. Nice of you two to join us. Is everyone all right? I think so. मुझे लगा और बंदे आ गए। Boys, now let's tear this place apart. मेरा घोड़ा। Bill, you go search that wagon there. Mike, search that. Here. This कुछ तो मुझे मिला। What do you think, Bill? बॉम्ब है। Looks fine. Smells good. Come ये on. तो बॉम्ब मिल गया इसको। Did we get everything? Think so, boss? Found this on one of them. Thank you. This is perfect. Oh, yeah. Interesting. This is something Dynamite, about the that was train they was going to dynamite, run. Of Mr. Leviticus Cornwall. Mount back up. Let's keep moving. ओके अब जाना है मुझे वापस से All right. इन लोग के Let's पीछे। get out of here. Proud of you boys. All of you. Not a man down. Good work, fellers. Not bad for some starving down and outs. They can pummel us. अब कहाँ जाना है वैसे? But we will always get back up and fight.
That's who we are. Outlaws for life, fellas. Wait until we have John, Mac, Charles, and Sean back riding with us, and I know, they will all be back. Well, you didn't get Combe, but this hit'll hurt him a lot more than any bullet in the head. Especially when we rob this train, too. Yeah, I guess कुछ we'll see ट्रेन about रॉबरी का that. बात कर रहे हैं, ट्रेन रॉबरी को ऐसे कुछ तो। You know, हाँ ट्रेन रॉबरी होती है, मैंने देखा है ट्रेन रॉबरी, शायद ये इसी Oh, वीडियो में हो of course जाएगा you शायद। will, just like all the rest. But we're gonna stay a step ahead of them. Make sure we always know where they are before they know where we अब are. भी करेंगे तो यार अच्छा रहेगा यार, Allow मेरे को ट्रेन ourselves रॉबरी to get करनी a है यार, step behind मजा आ जाएगी। Blackwater. That won't happen again. अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ समझ गया। वो जो डायनामाइट था ना, उससे ट्रेन की पटरी जो होती है, उसकी पटरी में कुछ छेड़खानी इन लोग करके और उसको ब्लास्ट करेंगे और तब वो ट्रेन रुक जाएगी, फिर जाके हम लोग को लूटना पड़ेगा वो ट्रेन। Let's make some हाँ, आप ground. समझा। तो ये डायनामाइट के लिए इन लोग इतना कुछ लड़े थे, मतलब इतना पूरे सबको मार दिया यार बेचारे लोग को, एक डायनामाइट के लिए। खरीद और ले लिए होते या फिर बनवा लिए होते। क्या बता, अपना जो लीडर है आर्थर, वो अलग ही दिमाग का है। आर्थर नहीं, सॉरी, डच नाम है। leave him to me. कोई है All साहब right, we're heading back. Just bring him back alive. He could be useful. उसको, अरे उसको पकड़ना है यार मेरे को। चेज डाउन एंड लेसो। मुझे सिर्फ इसके घोड़े को एक बार एम करना है, अगर इसका घोड़ा एक बार मर जाएगा ना, ये खुद ब खुद नीचे आ जाएगा। ये एक मिनट में इसके पास ही आता हूँ, मेरे को लगता है इसके पास जाना है यार। ये भगाया जा रहा है। इसका घोड़ा वो हो गया, थोड़ा डर गया इसका घोड़ा। भगाना है, मेरा घोड़ा कितना स्लो भाग रहा है। अरे ये गया अब इसका घोड़ा, इसको नहीं मारना भाई। तूने बहुत कुछ किया बेटा, रुक जा तू। क्या बकवास गन है यार, चल ही नहीं रही है। इसका घोड़ा स्लो हो रहा है क्या? अब ये गया, रुक। अरे मेरे को गिरा दिया साले। Okay then, partner. इसको रस्सी से बांधना है मेरे को बस। I won't be no trouble. Mister, please. चल भाई चल, Don't hurt me. बस। अब मुझे जाना कहाँ है? शायद, लेकिन करना क्या है भाई, मैं समझ नहीं पाया। ये है कौन? ये बांध दिया मैंने इसको उठा के घोड़े पे रखेगा पक्का ही। अरे यार क्या हो रहा है इस गेम में? जैसे हिरन को नहीं बांधा था, वैसे मेरे को लग रहा है इसको भी सेम वैसे करेगा। मेरे को लग रहा है ये हिरन को जैसे पीछे बांध दिया था और सिर्फ घोड़े पे जाना है मेरे को। बी से वो करना है। ये क्या हो गया? आर से शायद। ओके, ये भी हिरन की तरह, ये भी हिरन बन गया समझो। अब इसका भी शिकार होगा। अब मुझे जाना है अपने उन लोग के पास। अच्छा, यहाँ से मैप है यहाँ पे। It's Kieran. Kieran what? Duffy. Kieran Duffy. Well, I ain't आर्थ वो मेरे वो लोग कहाँ गए यार, जो टीम मेंबर थे भाई? अकेला छोड़ के चले गए यार। अब मैं अपने घर पे पहुँच गया हूँ, मतलब अपने कैंप पे पहुँच गया हूँ। अब यहाँ पे वो डच वगैरह जो थे यहीं पे रहेंगे सब। मुझे हाँ, ये देखो यहाँ पे सब घोड़े लोग। तो मुझे अपने घोड़े को उतार के डिसमाउंट योर हॉर्स। sack of shit. Let's introduce you to the boys. उसको उठा के अब कहाँ लेके जाऊँ? लेकिन Don't hurt me, please. टू द कैबिन, यहाँ पे लेके जाना है। They're real nice. Found a Okay. little shit, did you? डच आ चुका है। I got him. Very good. Welcome to your मुझे new लगा उसको home. काटने जा रहा है। Hope you're real happy here. You want me to make him talk? Oh no, now all we'll get is lies. Uncle, Mr. Williamson, tie this maggot up someplace. ओके, शायद नहीं, वीडियो एंड नहीं कर रहा हूँ। शायद अब ट्रेन का भी जो हाइस्ट है इसी में करना है मुझे।
मैंने गलती से बोल दिया कि मैं नेक्स्ट एपिसोड में करूँगा, नहीं इसी एपिसोड में मैं करके रहूँगा मैं ट्रेन की हाइस्ट। और हम लोग शायद जा भी रहे मैंने राइडिंग गैंग डबल टैप इसी एपिसोड में मैं कर भी लूँगा ट्रेन की हाइस्ट। मुझे वैसे भी वो था, मुझे लगा पेंगुइन है भाई खड़े होके देख रहे हैं मुझे। अब जाना मुझे ट्रेन स्टेशन पे और वहाँ से मुझे हाइस्ट करनी है ट्रेन, फिर उसके बाद मैं वीडियो एंड कर दूंगा, लेकिन अभी तो नहीं करूँगा मैं। I'll take the driver and engineer, then run point. Escuela, and what about वहाँ young पे देखो Lenny क्या here? ब्यूटीफुल नज़ारे यार। Always the first man on his horse. मुझे वहाँ पे जाना है यार, वहाँ पे कुछ घर वगैरह भी दिख रहे हैं। वो ट्रेन की पटरी आ गई, बहुत सही। Of course I'm ready. Just stay calm. Keep your eyes sharp. ट्रेन की पटरी आ गई, मतलब वो ट्रेन भी आसपास ही है। Mistakes. Not again. फिर शाम हो गई यार। So we do this, then we go back. We go back. When I say we go back, and that's the end of it. अरे मैं ऊपर कहाँ चढ़ गया? There's the water tower. Hold up here on the ridge. अरे ऊपर से बहुत बुरा गिरा यार ये बंदा। हंसी नीचे है आराम से। शान चांद ट्रेन का मिशन चालू हो गया हाइस्ट का। Yeah. You want to head down? See how he's getting on? Okay. चेक ऑन बिल, मुझे उतर के आना है। अरे मैं ना गिरूंगा। क्या कर, उसका मुंह काला हो गया। क्या कर रहा हूँ मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। मैं मुंह नहीं धो सकता क्या इसमें? यहाँ पे जाना है येलो डॉट पे। भाई हेल्थ भी कम हो गई यार। ये अपना बंदा है कौन है? अपना बंदा लगता है। एक सेकंड, अपना बंदा, हाँ अपना बंदा। I'm okay. You sure? Of course. Can I help a little? All right. Go ahead and set up the detonator by those rocks over there. Okay, sure. अच्छा तार मेरे को जोड़ना है। Pull the wire and then attach it to said detonator. मुझे वायर जो है अटैच करके वहाँ पे पत्थर के पीछे कुछ बोल रहा है कि वहाँ पे एक वायर है, फैलाते हुए लेके जाना शायद। सोचा अगर मैंने फोड़ दिया तो, अच्छा ये रहा तो फोड़ दिया इसका तो भरता बन जाएगा यार। इसमें जोड़ना है। Okay, this is good. All right. ओके Do it. तार जोड़ चुका है। Back up to the other. ट्रेन कभी भी आती होगी यार। वो मुझे लग रहा है जो बंदे को हमने रस्सी में बांध के लाया ना, मुझे लग रहा है वो कुछ ट्रेन का ही कुछ तो काम वगैरह करता होगा, और उसने हमें सब सीक्रेट वगैरह बताया होगा कि ट्रेन कब आएगी कब जाएगी, उसने सब शायद बताया होगा। मुझे आइडिया नहीं कुछ। मुझे यहाँ पे जाना है येलो वाले डॉट पे। Your face, Arthur. अच्छा फेस कवर करना है भाई, ऐसा बोलो ना, ऐसा बोलो भाई। हाँ ये उसने लास्ट में बोला कवर योर फेस आर्थर, तब मुझे समझा कि फेस कवर करना है। हाँ अब ट्रेन आती होगी। वो कितना गंदा हो गया यार। मुझे पता नहीं था, मुझे लगा वो सरकते सरकते चले जाएगा। एक सेकंड ट्रेन आने वाली है Gentlemen, it's time. बस कुछ देर में ट्रेन आ गई। Good luck, all of you. You all know what to Okay. do. ट्रेन आ गई है। मुझे ये बम जो है वो करना है। Here we go. 1 2 3 3 No! What? God! शिट Oh, you have got to be kidding me. Where did you find that more? खत्म, टाटा बाय बाय, हो गया गई ट्रेन। You're pathetic. You know that? मेरा फॉल्ट होता है, बोलता है योर फॉल्ट। भाई ये इतना मारूंगा ना इतना समझ जाएगा यहीं पे। अच्छा अच्छा ट्रेन मुझे ब्रिज से पकड़ना है। एक मिनट एक सेकंड ओके 3 2 1 कूद गया मैं। अरे एक बंदा अपना गिर गया यार। शिट यार गिर गया।
कोई बात नहीं, 2 लोग हैं वैसे। अरे इसको मेरे को करना पड़ेगा। अरे मर जाएगा ये। ऊपर आ। ओह अच्छा अच्छा अच्छा, थोड़ी थोड़ी देर बाद क्लिक करना था मुझे, मैं एक ही बार में क्लिक कर रहा था। तो कहाँ जाना सीधा? चलो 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 चलो। अरे पहले नीचे जाना था यार, एक सेकंड। आराम से आराम से। मैं गिर जाऊंगा, मैं गिर जाऊंगा। आराम से। अब निकालना है गन। सामने मेरे बंदा देखा था। चल ये भी गया। और बस 2 ही थे। नहीं भाई दूर तो अरे तू निकला क्यों यार, तू बच जाता था। शिट। और कौन? अरे यार तू गोली चुप गई। तू हट ना यार, तू हट, मुंह से हट। देखो या तो तू ही मार ले या तो मुझे मारने दे। ओके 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 ओके। Well, I hooked up the wire, but we won't mention that. Come on, let's get to the front. ये क्या है यार, ये बंदा कभी कोई कंट्रोल नहीं होता यार। That's what we're doing, kid. मुझे अरे इससे पहले भाई वही टाइम पे वो भी चढ़ा, वही टाइम पे मैं भी चढ़ा। और कोई है पास पूरी ट्रेन खाली। अब ये पूरा ट्रेन मेरा, मतलब मेरा नहीं, अपनी टीम वालों का। अरे हट ना, Stay calm. मुझे ट्रेन रोकना है अभी शायद। अरे रे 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 रे। ये कहाँ बैठा था यार? ये छुपा ही होता यार, बिन फालतू आ गया। गो टू द फ्रंट ऑफ इंजन कार। ट्रेन तो स्टॉप हो गई। और भी लोग हैं। Got more अच्छा अच्छा अच्छा। train. ये यार एक तो इसने बहुत बेकार गन दी है यार। ये गन वो मरा नहीं है, वो मरा नहीं है, वो मरा नहीं है। Still okay? ये भी गया। Good. भाग ना यार, क्या कर रहा है? Doing good, kid. Where the hell are you? I don't know. We're gonna get out of this. Oh, I know we are. इसको तो मैं घुस के मारूंगा इसको। यार गोली नहीं लग रही यार एक तो उसको। मैं मर हूँ। मुंह पे पड़ा सीधा, बहुत सही। एक और था। अरे चढ़ना नहीं है लौंडे, चढ़ना नहीं है, बस कवर लेना है इसका। भाई ये लोग कहाँ से आ रहे हैं यार? अभी तो पूरी ट्रेन खाली थी यार, अचानक से पूरी। ये देख रहे और आ गए। अरे नहीं नहीं नहीं, अपने लोग हैं भाई, अपने लोग हैं। नहीं यार इस बार गिरूंगा तो मर जाऊंगा मैं। घूम के आता हूँ चिश्ती में। एकदम सन्नाटा हो गया, एकदम सन्नाटा। और अरे यार मुझे लगा और भी बंदे लोग घोड़े से आ गए। बोलो हर जगह पे बंदे लोग कहाँ से आ जा रहे हैं? We got some fellas holed up in this last car. Ah, shit. What are you boys planning on doing in there? आ गया। Listen to me. We don't want to kill ये वार्न कर रहा है anyone. किसी को शायद कि अगर कोई अंदर होगा तो बाहर आ जाओ। I give you my word,
but trust me, we will. हाँ है, अंदर कोई तो है, अंदर कोई तो है। Boys. Okay. गया वो भी। You asked for it. 5, 4, 3, 2, 1. इसे कुछ तो गिनती गिनी शायद। क्या करना है? Seems our friends have gone deaf. Wake them up a little. अच्छा अच्छा अच्छा। ये सीधा लाइट पड़ रहा है। ये कितना टाइम लगता है? इसे Mr. Williamson, give Mr. Morgan and Mr. Smith some हार गए हम लोग शायद, मतलब हार मान लिए, सरेंडर कर दिया खुद को। blow that door open. टेक ई डायनामाइट ई बिल। अच्छा अच्छा, ओह शिट, डायनामाइट लगाना भाई मुझे। Doesn't matter too much to us, but you boys in there might want to take a step back. मैंने भी लगा दिया। Seems good enough. झाँक रखे उधर से। Now light the fuse. लाइट द फ्यूज। ओह लाइट करना। Here we ये go. तुरंत भाग जा भाई, तुरंत भाग जा। Unless you Fuck. want a death wish, I'd step back, fellas. थ्री। बाहर आ जाओ लॉन्डो, बाहर आ जाओ, बाहर बाहर चल बाहर। उधर यार समझाओ तो कोई मानता नहीं यार, दूसरे से समझाओ तभी मानते सब। Going up there. Search that train. कोई बात समझ में नहीं आ रही भाई, पूरा ट्रेन हम लोग शुरू से लेके एंड तक, नहीं बीच में हम लोग शायद कर देते हैं। और भी लोग यार, नहीं और नहीं है हम लोग को शायद अभी गो टू द प्राइवेट कार। इस गेम में कार कहाँ से भाई? Look at this place. It's like a palace. Now I've seen everything. Oh, you तो two got the luxury safe? यार। I'll search the rest. Oh, yes. पहले के लोग ऐसे ही ट्रेन में सफर करते थे, मतलब जो अमीर लोग होते थे वो You're just लेटर gonna है, stand लेटर there, नीचे में kid. Pour me some brandy, will यहाँ ya? पे और क्या है, परफ्यूम वगैरह कुछ तो है, शायद अल्कोहल है। Yeah, हाँ kid वाइन did है, वाइन good. Didn't see you rushing. वाइन to तो है, jump फाइन on तो that मुझे train. समझ में नहीं He's आया। keen. I'll give you that. Okay, let's see if we can get this open. क्या क्या मिल रहा है भाई? ले सिगार मिला। Come on. Getting there. वो पेटी मिली। Now, this looks like something. There. See? That's how it's done. पैसे मिले मुझे कुछ। Yeah. Just a pile of papers. Bonds? बॉन्ड, एक को बॉन्ड मिला। So, here. Make yourself useful. At least we all know you can read. Give me those. और मिल गए, बहुत सही। Nice. Well, thank God. Come on. तो पैसे, अच्छा पैसे थे वो। बैक टू द गैंग। मुझे गैंग के पास वापस जाना है। उन लोग को अब क्या करेंगे हम लोग, मतलब समझ में नहीं आया। हॉस्टेज बनाएंगे क्या, या फिर उन लोग से भी कुछ पैसे वगैरह What वसूलेंगे? did you find? तो वो लोग ना मार देंगे। Bonds. वो ये Worth anything? ईमानदार यार, Oh, इसने ले लिया, sure. डच को पूरा दे दिया। Bearer bonds. Now, they कोई और would होता तो probably sell खुद के these पास रख pretty लेता कि easily. Well done. मालिक को क्यों दूं। Now, would you get rid of all of this? The train? Yeah, get it out of here. What about them? What do you think? I don't know. It's up to you. Kill them, leave them here. डच ने अब पे छोड़ दिया कि अब हमें कुछ करना है, अगर Just make देखते हैं अब sure हम they क्या don't करेंगे। send no folk पता after ही हम us. क्या करेंगे। Okay? See you back at camp. When you get back, we'll be moving on. The rest of you, let's ride. डच ने हमें दे दिया, सौंप दिया कि तुम्हें जो करना है करो इन लोगों के साथ। मैं क्या करूँ, डील विद, अच्छा डील कर सकता हूँ मैं। Okay. Get on the train. Quick. All of you. Any bright ideas, I kill all three. मुझे मारना है इन लोग को। Hey, Come on. Move. Oh, we had a deal. चल गो टू द इंजन कार टू स्टार्ट द ट्रेन। आओ, और जब मैं उसको मार रहा था वो बेचारा बोल रहा था कि यार हमने डील किया है। अरे चल, मेरे डील पे गया। मुझे इंजन स्टार्ट करना है, लेकिन मैं इंजन स्टार्ट करके क्या करूँगा? ओह, मैं अब चलाऊंगा शायद। चला लेंगे यार, उतना भी हार्ड नहीं है। अरे हो गया, समझ गया मैं अब क्या करना है आगे।
ट्रेन अपने आप चल दी यार, मतलब मुझे नहीं चलाना था। वो जहाँ चाहे अगर उसका फ्यूल खत्म हो गया तो रुक जाएगी या फिर आगे जाके कहीं ठोक जाएगी। तो अपने को ट्रेन से मतलब नहीं है, हमें जो चीज़ चाहिए थी मिल गई भी। बट यार मिला ही क्या हो, 1000 रुपये भी नहीं थे वो ठीक से। 1000 रुपये के लिए उन्होंने इतनी मेहनत क्यों की। खाली पीली बंदों को भी मारा। ईस्ट वार्ड बाउंड। वो आर्थर आ गया अपने कैंप पे वापस। So, we getting out of this hellhole? We're gonna try. मैंने एक ही बंदे को जिंदा छोड़ दिया, बाकी दो जो थे उसको टपका दिया मैंने। और जब मैं दूसरे को मार रहा था यार, वो बोल रहा बेचारा बोल भी रहा था कि यार तुमने हमसे डील किया है, फिर मार क्यों I know this country a little. I Oh, told you ये we shift should हो रहे set शायद up कहीं। camp in Horseshoe Overlook near Valentine. We'll be able to hide out there, no problem, as long as we keep our noses clean. Well, then let's go. Clean noses and everything else. Arthur, you're in that one. Bring Hosea. I know you. हम शायद कहीं और शिफ्ट हो रहे हैं। हाँ, क्योंकि होना पड़ेगा, क्योंकि भाई हम लोग ने इतने लोगों से दुश्मनी मोल ली है। अब तो यार जाहिर सी बात है यार, मरना ही मतलब कोई ना कोई तो मार ही देगा हमें। ओके, ये कहीं जा रहे हैं लोग, देखता हूँ कहाँ तक जाते हैं। कोई वैलेंटाइन टाउन कुछ तो बोला था, वो वहाँ पे जाएंगे लोग शायद। मैं स्किप कर देता हूँ, एक काम करता हूँ, तो यार अब सब गाने वगैरह ही बजेंगे। क्या हुआ? फाइनली भाई, फाइनली मैं क्या बोलते हैं, वो छोड़ के यहाँ पे आ गया, मतलब बर्फीले जगह छोड़ के अब हरी भरी हरियाली अब देखने को मिलेगी। मैं चला रहा हूँ यार इस घोड़े गाड़ी को, मारे जा रहा हूँ मैं तो यार। पहले के लोग कैसे रहते होंगे यार बेचारे लोग, मतलब बेचारे तो नहीं है, बहुत हरामी लोग हैं। बट यार फिर भी यार इतनी मुश्किल, मतलब ना इंटरनेट। अरे भैया टूट गया यार, वो सामान गिर रहा है। You all right back there? Does everything look all right? Well, what's going on? Ah, I broke the goddamn wheel. All right, let's get it fixed. You need help? I reckon we can handle it. All right, Charles, you and me hold the thing up while you try and put the wheel back on, Arthur. You still strong enough to hold up a wagon? Shut up. I'm just भैया saying. कैसे टूट गया? Say less. Pick the wheel up. इन लोग की एक बात अच्छी लगती है यार, जो भी करते ना सब मिल बांट के करते हो, मतलब एक दूसरे का साथ देते हैं ये लोग। मतलब ऐसा नहीं है कि कोई अलग अलग जाए, ये अलग करे वो अलग करे, मतलब सब एक देख रहे हो, दो लोग चढ़ गए वो उठाने के लिए। See? You ain't so useless after all. Not quite. मतलब एकदम फैमिली होती है, जैसे फैमिली की तरह इन लोग एकदम रहते हैं। मतलब ये नहीं है कि ग्रुप है या फिर कोई टीम है, नहीं भाई ऐसा नहीं है, फैमिली। वो तीन लोग What do you think? If they wanted trouble, तो लड़कियां हैं कुछ तीन तीन। Poor bastards. We really screwed them over down here. Come on, let's not push our luck. What happened? Well, get in. I'll tell you. E to get वैगन। अच्छा इसको वैगन बोलते हैं ना, मैं भूल गया Stay था। on this trail. We'll follow the river, then cut left inland. क्या कहा रहे यार इतने? Yes. The Indians in these parts got sold a very raw deal. This is the heartlands we're going to. Good farming and grazing country. They lost it all. Stolen यार clean हरियाली away देख from के them यार it was, पता नहीं यार every blade of दिल एकदम grass. खुश हो गया यार। मतलब Killed or herded up to the reservations in the middle कोई of nowhere. बर्फीले में रह रह के यार एकदम दिमाग खराब हो गया था। अब इसमें मैं शिकार वगैरह भी कर सकता हूँ जानवरों वगैरह का। Maybe it's not. ये मुझे वो भालू की याद आएगी यार, जिसने मुझे मारा था यार। जाएंगे कभी ना कभी बर्फीले में। ओ, ये देखो कहा था ना मैंने, unpleasant. गिलहरी भी है, देखो बाजू में गिलहरी आ रही है, आगे हिरन है, Spider Duchess talk. और भी कोई जानवर I वगैरह। fear हाँ मैंने I was सुना यार perhaps इसमें trying वुल, to शेर simplify चीते सब होते something भाई, more देखना मुझे complicated for the सब। शेर चीते benefit नहीं of our होते, block-headed मतलब driver वही टाइगर here. पता नहीं कौन से तो Hey, वाइल्ड एनिमल don't थे, blame it on me. प्रीडेटर्स करके। Never forget. Young Arthur here, maybe a little older. एक काम करता हूँ, वीडियो को यहीं पे एंड कर देता हूँ, मैं अपना चले जाऊँगा आराम से। ओके गाइस, वीडियो कैसी लगी ज़रूर से बता देना, और एक वीडियो के लिए एक लाइक तो कर ही देना यार, इतनी मेहनत मैंने की है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।